ओह शिट। अभी देखो फ्री, सही फील हो रहा है? फ्री कर दिया मुझे। हेलो मैम। हाय सर। मैम हमारी सेकंड विजिट है। बिल्कुल। आपकी फर्स्ट विजिट के बारे में कुछ बताएं। जब फर्स्ट टाइम मैं आई थी मुझे फ्रोजन शोल्डर था और मैं अपनी नेक को इवन राइट और लेफ्ट भी नहीं कर पा रही थी, बट आफ्टर योर फर्स्ट सेशन मैं काफी रिलीफ में हूँ और अब मुझे वापस वो पेन नहीं है। थैंक यू। तो एक जनरल सा चेकअप कर लेते हैं। Sure. एक बार खड़े होंगे तो इस तरह घूमो। तो जब हमने फर्स्ट टाइम चेक किया था तो नेक बहुत ज्यादा फॉरवर्ड गई हुई थी बिल्कुल, और स्वेलिंग भी था बहुत। हाँ, और आज देख रहे हैं तो अभी वैसा कुछ भी नहीं और इसी वजह से पेन भी नहीं, शोल्डर्स आर बैलेंस्ड। बहुत अच्छी बात। आइए मैम इस तरफ से करके सीधा लेके मैम रिलैक्स। इसको सर के नीचे सीधा। ये अच्छा था। हाँ, सीधा लेटे वापस सीधे हो जाए। ये इसकी बात कर रहे थे। रिलैक्स, लूज, टेबल साइड से पकड़ो। रिलैक्स। ओह शिट। दोनों हाथ मेरे हाथ पे। ये हाथ सर के पीछे, एल्बो नीचे। होता है ऐसे भी, है ना? इस तरफ नहीं है। एक्चुअली मैं लेफ्ट ही हूँ ना। ओके। अभी देखो फ्री, सही फील हो रहा है? फ्री कर दिया मुझे। अभी देखो स्पेंड हो रहा था, अब ठीक है। चलिए, थैंक यू।